भीम और कालिया अपनी मम्मी के साथ कहीं जा रहे होते हैं गार्डन में। तभी कालिया को सामने जो एक झूला दिखाई देता है और वो बहुत खुश हो जाता है। सोचता है आज हम यहाँ पर झूलेंगे। स्विमिंग पूल भी होता है। भीम और कालिया दोनों स्विमिंग पूल की तरफ जा रहे होते हैं और सभी जानवर उसके पीछे पीछे आ रहे होते हैं। कालिया ये देखकर रुक जाता है और सभी जानवर भी रुक जाते हैं। तभी कालिया सबको मना करता है कि मेरे पीछे मत आओ, वापस जाओ। सभी जानवर वापस जाने लग जाते हैं। सभी जानवरों को देखकर बहुत गुस्सा हो रहा होता है, बराबर उन्हें कह रहा होता है वापस जाओ। सभी जानवर वापस चले जाते हैं। कालिया तब आगे देखता है तो एक बंदर झूले पे झूल रहा होता। कालिया उसके पास जाता है और उसको भी मना करता है कि वापस जा। सभी जानवर उससे नाराज होकर वापस जा रहे होते। भीम देख रहा होता है। जो भी भीम से प्यार करते हैं लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर